अस्सलामुअलैकुम जी। ये ट्रायल ब्लेज़र 2002 मॉडल जिसका हम थर्मोस्टेट स्विच चेंज करने लगे हैं। इसके लिए पहले डेल्मो खोलना पड़ता है और ये नीचे डेल्मो पे आता है। ये गाड़ी जो है इसका टेम्परेचर स्विच वो वर्किंग नहीं था कर रहा, इसकी वजह से हम इसका ये थर्मोस्टेट अभी चेंज करेंगे तो इंशाल्लाह ये दोबारा वर्किंग में आ जाएगा।